किवे है और देखो उधर आराम ना खा चुप चुप। ये वही गुजरात है जहां केजरीवाल ने एक बार फिर मुफ्त बिजली वाला दाव चला। लेकिन केजरीवाल जिस दिल्ली के नीले वाला भाजी क्या कहता मैं नहीं कुटे को पानी अपने आप में जहां रहने वाले लोग अंधेरे में ये तो इधर आते कि मैं दसा तेरी पुटनिया कमाना मुफ्त का ढिंढोरा पीटने वाले देखो ये कल सारा दिन है तेन पुटनिया ये एक ऐसा शब्द सोचा कर होनी नहीं लड़ाई कर दी पई हो तो कल की करेंगे दोनों बड़ी सजा काटने के लिए मजबूर और वे कौन रोक दी पई कि तुम मेरे मिट्टी के बंद नहीं रखना परिभाषा को बदल कर रख दिया। ना ये वीडियो आम है ना ही इस वीडियो में दिख रहा है जान बोल के पंगे ले वीडियो क्योंकि ये वीडियो आम आदमी पार्टी के नेता और केजरीवाल के मंत्री सतीन्द्र जैन का तिहाड़ जेल में बंद के केजरीवाल वे तो वाले कहिए मसाज वाले वीडियो दिल्ली की सियासत से एलसीबी चुनाव से पहले नया तड़का लगा दिया। वीडियो में दिल्ली के मंत्री सतीन्द्र जैन लाल लाल बोली जल्दी एक पागल जी मेंटल वीआईपी ट्रीटमेंट दिया गया। ਉਹਦੇ ਮੂੰਹ ਚ ਖੋਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੀ ਜੀ ਆਹੋ ਦਾਣੇ ਕੱਢਦੀ ਤੇ ਮੂੰਹ ਅੰਦਰੋਂ ਚੁੰਝ ਮਾਰਾਂ ਮੈਂ ਦਾਣੇ ਕੱਢਦੀ ਤੇ ਮੂੰਹ ਚੋਂ ਜਿਹੜਾ ਕਰਦਾ ਹੀ ਕੱਢ ਉਹਨੂੰ। ऐश की जिंदगी जी रहा है। इससे जुड़े सबूत भी कोर्ट के सामने दिए गए, लेकिन अब ये सबूत तिहाड़ जैसी सुरक्षित जेल से लीक हो गए। हालांकि सवाल भी उठ रहे हैं कि सतीन्द्र जैन की इस पिक्चर का डायरेक्टर आखिरकार कौन है। लेकिन इन सवालों के बीच कट्टर ईमानदार वाले बयानों की बाढ़ आ गई है। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਦੋਵੇਂ ਬੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਮਾਰਾ ਲੜਾਈ ਜਾਊ ਮਾਂ ਆਈ ਆਪਣਾ ਆਪਾਂ ਆਪਣਾ ਮੂਵੀ ਨਾਈਟ ਹਾਂ ਫਿਲਮ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਹੀ ਲੜਾ ਲੜੀ ਜਾਓ। ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਤਾਂ ਰੋਜ਼ ਹੀ ਹੋਇਆ ਕਰਦਾ ਏ ਸਵੇਰੇ ਵੀ ਜਦੋਂ ਉੱਠਣਗੇ ਖਾਣਾ ਤੇ ਵੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ 7 ਮਿੰਟ ਦੀ ਬਣ ਗਈ 7 ਮਿੰਟ ਤਾਂ ਪੂਰਾ ਲੜਾਈ ਕਰਦੀ ਪਈ ਹੈ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਚਿਲ ਬ్రో ਦੋਵੇਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋਣੇ ਚਿਲ ਆਪਾਂ ਚਿਲ ਕਰਦੇ ਆ ਨਦੀ ਮੂਵੀ ਵੇਖਦੇ ਆ ਮੁਕਾਬਲਾ ਚੰਗਾ ਹੋਣਾ ਜੀ ਫੇਰ ਕੱਲ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੁੱਪ ਅੱਗੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਬਹਿ ਲੈਂਦੇ ਅੱਗੇ ਬਹਿ ਕੇ ਬਣਾ ਉਧਰ ਲਾਗੇ ਚੱਲ ਜਾ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਬਹਿ ਜਾ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਪਰ ਉਹ ਨਾ ਅੱਗੋਂ ਦੀ ਉਹ ਤੇਰੀ ਖਾਦੂ ਆਉਂਦੀ ਉਹ ਦੇਖੋ ਕਿਵੇਂ ਬਾਦੀ ਪਈ ਹੋ ਅਗਰ ਉਹ ਹੈ ਉਧਰ ਉਹਨੂੰ ਇਹਨੇ ਮਾਰੀ ਜਾਣਾ ਜਨ ਵੇਲੋ ਰੋਟੀ ਦੀ ਜੀ ਖਾਂਦੇ ਜੀ आप मेरी तो दीदी बोल तो ते तुम्हें डालो कहीं गुरुआ मुझे उड़े आई हो कितने मेरे के तो रोज ओ मैं खुरान ना उदा देखो मेरे के मेरा मैं चिल करता पिया गलत तरीके से बाहर निकाल के उसको मनोहर कहानियां सुना के आप किसी की बीमारी का मजाक बना रहे हैं। ਉਹਨੂੰ ਚੈਨ ਰੋਟੀ ਖਾਣੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਵੇਖੋ ਖਾਣੀ ਦੇਂਦੀ ਓਏ ਖਬਰ ਬਣਾਉਂਦੀ ਜੀ ਓ ਵੇਖੋ किसी और देश में होते ना उनको भारत रत्न दे देते हैं। सारे काले कारनामे जो आम आदमी पार्टी ने अरविंद केजरीवाल ने मनीष सिसोदिया ने किए हैं उस सबके राजदार सत्येंद्र कितना जैन जान हैं लगी और सत्येंद्र जैन को वो इसीलिए बचा रहे हैं। मेरी प्रधानमंत्री जी से बात ਓ ਇਹਦਾ ਹੀ ਮੂਵੀ आम आदमी पार्टी के हम सभी मंत्रियों और सभी एमएलए इधर अगर मैं ही कुछ किया ही नहीं लूँ ज्यादा ना बिल्कुल इस तो दूर ही रहो पागल जी तो ओए ओ भी को भी बीजेपी ने जो दिल्ली बात की सरकार को स्पा सेंटर और और लंबे समाजवादी बैगी वाली के। सरकार बताया तो आम आदमी पार्टी की ओर से दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने मोर्चा संभाल लिया। सतीन्द्र जैन के मसाज वाले वीडियो के बचाव में आम आदमी पार्टी की ओर से एक मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन जारी कर दिया गया है जिसमें दावा किया गया है कि डॉक्टर ने सतीन्द्र जैन को नियमित रूप से फिजियोथेरेपी कराने की सलाह दी है और वो जेल में मसाज नहीं बल्कि फिजियोथेरेपी का इलाज करा रहे थे। लेकिन बीजेपी सतीन्द्र जैन की बीमारी का मजाक बना रही है। उनको सारी सुख सुविधाएं मिल रही है, मोबाइल फोन का वो इस्तेमाल कर रहे हैं, मसाज उनकी हो रही है, सारी मनी लॉन्ड्रिंग वहाँ
पार्टी जो वीवीआईपी 10 मिनट की बना ली मैंने। सबके लिए कानून बराबर है। मैं देखा कि कि आम आदमी पार्टी कहने